Hi guys, namaskar, sat sri akal, adab. Welcome to the channel to all the wonderful, sophisticated and bombastic people who's watching me right now. So भैया आज है संडे और आज हम जा रहे हैं कहाँ? संडे राइड पे। और मेरे साथ है इस टाइम कौन बताता हूँ। सारा सस्पेंस एकदम नहीं खोलेंगे, धीरे धीरे अपने पत्ते खोलेंगे। ओह माय गॉड, ड्राइविंग हो गई है तो राइट नाउ आई एम ISBT और भैया बहुत मज़ा आ रहा है। तो काफ़ी टाइम बाद यार मैं संडे राइड पे निकला हूँ। मतलब मुझे खुद को नहीं पता मैंने लास्ट संडे राइड कब किया, बिकॉज ऑफ बिजी शेड्यूल टाइम नहीं निकाल पा रहा था। बट मैंने कहा विख्यात भाई बहुत हो गया, आज तो भाई लोगों के लिए संडे राइड बनती है और अपने लिए भी बनती है, और आप लोगों के लिए भी बनती है। तो यार आज की जो राइड है बहुत बम्बास्टिक होने वाली है, बहुत ही कैडे वाली होने वाली है, जिसे देख के आप कहोगे, इस पूरे व्लॉग को देख के आप कहोगे क्या कह दिया लड़के, क्या कह दिया। तो कुछ नहीं यार, अभी हमारा जो फर्स्ट मीटिंग पॉइंट है वो है अक्षरधाम। तो फटाफट से अक्षरधाम की तरफ चलते हैं और अपने बाकी भाई लोगों से मिलते हैं और आपको भी मिलवाता हूँ। और क्या करते हैं, धूम चले। वी आर वेरी नियर टू आवर फर्स्ट मीटिंग पॉइंट, दैट इज़ अक्षरधाम। और एज यूजुअल वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था, आपका भाई लेट हो गया। और कैसे लेट हुआ यार ये मुझे भी नहीं पता। और जी हम पहुंच गए। और अमित भाई ये वासु है। कौन कौन आ गया? आगे और भी आ ही रहे हैं। ओके हैं? अच्छा आ रहे हैं। हाय विख्यात, फाइनली वी आर एट अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन। और अब तो मिलाई शिलाई हो रही है। हाय सर, कैसे हैं आप? हाय विख्यात और भाई जी कैसे हो? हाय सर, कैसे हो? बढ़िया। बहुत टाइम, कितना टाइम हो गया अपने को मिले हुए? हाय भाई कैसे हो? विख्यात। हाय भाई विख्यात। हाँ बीट द हिट। हाँ वो बहुत ज़्यादा ही खतरनाक रहा था। अरे तुम बाइक खड़ी कैसे करते हो घर में, मुझे ये बताओ पहले तो। क्यों? कैसे? अरे पहले जो रूम में देखी, मैंने कहा यार ये तो मम्मी पापा से मार खिलवाने वाली। हाय भाई कैसे हो? हाय सर विख्यात। तो भैया हमें इस टाइम अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन पे और मेरे साथ है मेरा भाई वासु। और वासु कौन है मैं भी बता रहा था आपको। तो यार ये छोटा सा सस्पेंस है, आपको आने वाले वीक में पता लगेगा। और हमारा भाई ट्रैवल कीड़ा भाई टूरिंग करता है यार, जाके सब्सक्राइब कर लो भाई के चैनल को यार, बहुत अच्छी वीडियो सर। हाँ इतना ज़्यादा एडिट नहीं कर पाऊँगा सर। एक बार गुड मॉर्निंग मैं सर आपको बहुत टाइम से मिस कर रहा हूँ सीरियसली। मतलब आफ्टर एजेस वी मेट है ना, क्योंकि लास्ट टाइम अपन कब मिले थे? वही तो बीट द हिट के अंदर स्विमिंग पूल वाला। यार मेरे को ना जो हमारा ग्रुप है, अरुण सर बहुत बॉम्बास्टिक बंदे लगते हैं, जो मेरी भाषा है बहुत बढ़िया बंदे लगते हैं, काफ़ी कोऑपरेटिव है, हर चीज़ में सपोर्ट करके चलते हैं। तो बिग थम्स अप फॉर अरुण सर। थैंक यू। तो सर अभी हमें कहाँ चलना है? हाईवे मसाला। अभी वी आर लिविंग फॉर जेवर हाईवे मसाला। वहाँ पे ब्रेकफास्ट वगैरह करेंगे और कुछ इस तरह का लाइनअप है हमारी बाइक्स का। मोस्टली जितनी भी आप यहाँ पे तो कुछ नहीं यार, फटाफट से बाइक पे बैठते हैं और दोबारा मिलता हूँ आपको मोटो व्लॉग के थ्रू। और बाय द वे बताना भाई ये वाले शेड्स कैसे लगे, नए हैं। वेलकम टू ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे। और भैया जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है, ट्रैफिक भी काफ़ी बढ़ चुका है। मैंने सोचा था कि थोड़ा जल्दी में निकल जाएंगे और थोड़ा ज़्यादा सा कवर कर लेंगे, बट फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली नॉट पॉसिबल, हो नहीं पाया। बिकॉज आपका भाई किसी ना किसी तरह लेट हो ही जाता है।
और वही हुआ। और अभी हम दोबारा रुके हैं आई थिंक। तो सेकंड मीटिंग पॉइंट जो था हमारा था महामाया फ्लाईओवर के पास, तो वहाँ से भी अब हम आगे निकल चुके हैं। तो मैं थोड़ा सा पीछे रह गया, एक्चुअली आई एम सेटिंग माई कैमरा, तो वो लोग आगे हैं। तो भैया थोड़ी सी घाई करनी पड़ेगी, थोड़ा जल्दी चलना पड़ेगा, वो काफ़ी आगे निकल चुके हैं और आपका भाई थोड़ा सा पीछे रह गया। ठीक है, मैं अपने भाई लोगों के पास, नाउ दे आर वेरी नियर टू मी, मुझको इंडिकेटर्स दिखाई दे रहे हैं। यस, हियर आई एम। तो बेसिकली ये जो राइड इनिशिएट की गई है, ये इनिशिएट की गई है फ्रॉम बनाली नोएडा। तो एक्चुअली आई गॉट अ कॉल और प्लस मैसेज फ्रॉम अमित भाई को आप जानते ही हो, लास्ट बनाली वाले ब्लॉग में भी आपने देखा था, उससे पहले भी आप देख चुके हो। तो अमित का कॉल आया, अमित भाई का मैसेज भी आया कि भाई ऐसे ऐसे एक राइड इनिशिएट हुई है, संडे की है, अक्षरधाम से जेवर तक जाएंगे, हाईवे मसाला तक, और ब्रेकफास्ट करेंगे और उसके बाद आप मुद्दा आता है उसके बाद का। तो उसके बाद फ्री चेकअप है फॉर ऑल बेनली बाइक। तो मैंने कहा ठीक है भाई, पक्का आएंगे। मैं जा रहा हूँ फ्लाईओवर पे शॉट लूँगा एक, जब आप आओगे, ठीक है। तो भैया आपका भाई निकल गया, बिकॉज शॉट बहुत ज़रूरी होता है यार। एक अच्छा वीडियो के लिए अच्छा शॉट मिल जाए तो उससे ऊपर तो कुछ है ही नहीं। तो अभी तक तो पक्का है कि यार शॉट मिल जाएगा, बाकी नहीं मिला तो नहीं डालूंगा। अगर अच्छा आया तो पक्का ये शॉट डलने वाला है। सो फाइनली शॉट डन। होप आपको ये वाला एंगल, नया वाला, ये वाला अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक करे बिना मत जाना, शेयर भी कर देना, और मन करे तो समझ जाओ क्या करना है। तो ये लेटेस्ट अपडेट ये है कि आपका भाई बहुत पीछे रह गया है। और पीछे क्यों रह गया हूँ, वो जो शॉट लेने के चक्कर में हम लोग कर रहे हैं। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, अगर वो शॉट अच्छा आया होगा तो मैंने पक्का पीछे डाला होगा, और अगर वो शॉट अच्छा नहीं आया होगा तो मैंने वो नहीं डाला होगा। आने वाले ब्लॉग में आपको काफ़ी सारे एंगल देखने को मिलेंगे। जैसे एक ये वाला, ये तो मेन एंगल है, ये वाला, और भी बहुत सारे एंगल देखने को मिलेंगे। तो मेरे को बताइएगा कि कौन सा एंगल आपको ज़्यादा लगा, तो हम वैसे भी बात किया करेंगे। तो बजट कैमरा लेना चाहते हैं, अच्छा कैमरा लेना चाहते हैं, तो यू कैन गो फॉर दिस कैमरा फ्रॉम गो नॉइस प्ले 2। तो ये जितनी भी इस टाइम रिकॉर्डिंग हो रही है, ये वाली ये हो रही है प्ले 2 से जी। हूँ पीछे शायद वासु है, तो वासु के लिए हमको यहीं पे वेट करना पड़ेगा, कहीं लड़का आगे निकल जाए। कह रहे हो लड़के, भैया करना पड़ता है, साथ राइड कर रहे हैं तो रुकना पड़ता है। ये थोड़ी है कि हवाबाजी में निकलते चले जाओ, वो भी भाई है अपना। देखे कहाँ रह गया लड़का। कहाँ लगाई तूने? Thank you. Where'd you get it from? Actually, my brother gifted me. From back home. Oh, this is some really cool graffiti, man. Yeah, it's a dip paint. That's beautiful, yeah. Thank you. Are you a Marvel junkie? Yeah, I am. Oh, me too. Nice to meet you. That's Okay. Oh, विख्यात। So guys, we reached जेवर और मैं आपको बता रहा था अबाउट वासु।
तो यार वासु जो है एक फ्री स्टाइल स्टंटर है और इज़ हैविंग बेनेली 600i प्लस KTM, और भाई के साथ एक बहुत कैड़े वाला ब्लॉग आने वाला है। मोस्ट प्रोबेबली मंडे ट्यूसडे शूट करूँगा और उसको कोशिश करूँगा नेक्स्ट वीक तक ही लाने की, और उसमें पूरा इंट्रो दूंगा भाई है क्या, क्योंकि बताने से कुछ नहीं होता यार, हम दिखा के बात करेंगे। दिखा के बात बिल्कुल दिखा के बात करेंगे। क्या कह रहे हो? ये देखो भाई भी सीख गया पूरा। तो अगर भाई को फॉलो करना है तो भाई का इंस्टाग्राम पेज चेक कर सकते हो। भाई वासु स्टंट्स। वासु स्टंट्स, तो भाई को एक बार जाके चेक करो। और ये भाई वासु के साथ ही आए हैं और भाई की फैमिली का हिस्सा है। बेसिकली स्टंटिंग में ही रहता है, संडे फर्स्ट फ्राइडे इसकी। तो इससे इसका मेरे पास कॉल आया था कि भाई इस संडे लेके चलो। मैंने कहा भाई पक्का चलते हैं। तो भाई मज़ा आया नहीं आया? बहुत मज़ा आया ना। बिल्कुल। आज बेनेली कितना टॉप मारा? 156 ही था, नॉर्मली था, ज़्यादा नहीं था। अच्छा मैं 210 गया हूँ 210 209 गया हूँ मैं। तो कुछ नहीं यार, अंदर चलते हैं और ब्रेकफास्ट करते हैं। ऑर्गेनाइजर मैं ही हूँ। बिल्कुल बिल्कुल ये मैंने बताया था, जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, डॉक्टर अमित भाई, डॉक्टर भाई हमारे उन्होंने इनवाइट किया है हमें। और कोई प्रमोट होना आज भी कह सकते हो कि मैंने यहाँ पे नमक खाया है। अरे आपने नाश्ता करने के बाद? अच्छा उसके बाद बोलना कि आपने मेरा नमक खाया। तो नाश्ता करने के बाद भैया मैं बोलूँगा कि मैंने अमित भाई का नमक खाया है, बिकॉज आज की जितनी भी राइड का जितना भी इनिशिएटिव है वो अमित भाई का भाई ने लिया है। थैंक यू सो मतलब भाई भी बेनेली से। ये क्या नाम है इनका? अमन। तो भैया नाश्ता वाश्ता तो हो गया हमारा, और भाई जी बहुत कैडे वाली चीज़ है भाई, एक बार दिखाएंगे ज़रा। ये एक इन्फ्लेटर है, एयर इन्फ्लेटर है। एक बार स्टार्ट करेंगे इसको। भाई कितने का लिया यार आपने? 3000 रुपये 3000 रुपये का अली एक्सप्रेस से। और ये चार्ज होता है? हाँ, ये 2 घंटे चार्ज लेता है। बैटरी बैंक है इसमें 2000 में की। ओके। 4 टायर चार्ज कर देता है वेरी गुड। 1 टाइम 2 से 3 मिनट में ये स्पोर्ट्स बाइक का टायर है। भावड़े भी बेस्ट पार्ट ये है कि ये वायरलेस है। वायरलेस है बिल्कुल, और स्मॉल साइज है बिल्कुल, आपको बैग में रखने में कोई ना वजन है। मतलब यार ये एक देखा जाए हमारे टाइप की चीज़ है ना, जो लॉन्ग टूरिंग है। मुझे भी लॉन्ग साइड से जाएंगे, अखबार में आना मैं। अरे अखबार में आ गया ना, मैंने कहा यार भाई लॉन्ग साइड से मेरी रॉन्ग साइड जाएंगे और बोलेंगे बाइकरों ने मचा रखा है तुरंत। बाइकरों ने आतंक मचा, इनकी वजह से पब्लिक परेशान हो रही है। ध्यान से देखिए इस चेहरे। हमसे देखिए चैलेंज, ओपन चैलेंज कर रहे हैं, रॉन्ग साइड जाएंगे हम। अच्छा भाई एक छोटा सा व्हीली करेगा भाई वही तो मैं बोलने वाला था कि कुछ करवाओ ना। रोको ना थोड़े बंदों को, थोड़ा रोको तो बाहर ही नहीं जा रहा कोई। बाहर रोक के चलो, ये कह रहा हूँ। चलो चलो हमारा स्टार आया हुआ है आज वासु। क्या कह रहे हो? अब जो होने जा रहा है ना वो चैनल पे ही होएगा। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। क्या कह रहे हो लड़के भाई, मजे दिला दिए। क्या कह रहे हो? सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन गया लड़का हमारा। मजेदार, ब्यूटीफुल, मजा आ गया, मजा आया। एक चीज़ और कर रहा हूँ भैया। ओके ब्यूटीफुल। कौन बोला? मजा आ गया, मजा आ गया। कॉपी ले आऊँ एक गाड़ी? सारे आगे बस अब रोक ले, डाल साइड आ रहा है। छा
कोई तो रोक लो। मजा आ गया भाई जी, मजा आया। मजा बहुत बढ़िया। देख रहा हूँ डाक किधर आ रहा है। देखो देखो प्रतीक अभी डाक किस साइड आ भाई रहा तुम भी अच्छा कर सकते हो, तुम्हें पता है ना। है? इस साइड आ रहा है। हाँ इस साइड नहीं आ रहा, सही है ना? धूप नहीं आ रही है, धूप है ना। चलो स्टार्ट करो भाई, स्टार्ट करें। चलो जी, वेलकम बैक टू माय बॉम्बास्टिक पीपल्स। और बताइए कैसे हैं आप लोग? तो फाइनली टाइम आ गया यार बाय बोलने का, जो बहुत ही सैड मोमेंट होता है हम जैसे ब्लॉगर्स के लिए। तो आज का जो ब्लॉग एंड होगा वो एंड करेंगे हमारे अंकुर भाई। भाई स्टार्ट करो भाई, कैसे एंड करते हैं बता लो। कैसे एंड करता हूँ मैं, वैसे ही करो। चले आज हम अपने स्वैग स्टाइल में बोलते हैं। चश्मा का है भाई, चश्मा का स्वैग भाई का कम ना हो मगर स्वैग बहुत जरूरी है। चलो जी, With that said, I'm ending this vlog right here, right now with you bombastic people. अगर आपको ये vlog अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। और लास्ट में वही बोलूँगा जो हमेशा बोलता हूँ, always take care of yourself and your family. Always wear good protective gear while riding and fasten your seat belts while driving too. ये रह गया था। हैशटैग Thank you भाई, thank you। आपका नाम? दानिश। दानिश भाई। आप कहाँ से हैं? यूपी अच्छा यूपी से हैं। और ये है रॉबिन सर, बहुत ही अमीर आदमी है, बहुत ही अमीर है, बहुत ही अमीर, बहुत ही अमीर, बहुत ही अमीर, बहुत ही अमीर, बहुत ही अमीर। अच्छी लेते हो, एक हमारी भी ले लेना यार, दोनों के साथ में। क्या ले लेना यार, लेना पूरा बोलो, ले ले ले। हेलो सत श्री अकाल, वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू ऑल माय सोफिस्टिकेटेड बॉम्बास्टिक पीपल। भाई का स्वैग देख